अच्छा खासा रिएक्शन मिल रहा है तेरे को। ये क्या होगा, ये क्या हुआ है? আমি লস করে দিয়ে দিচ্ছি তোকে। तो गाइस अभी वाइड एंगल में ये मेरा दोस्त मतलब कि जॉइन का फ़ोन है, तो एक बार चलो इसको देखते हैं कैसा व्यू आता है या नहीं। इसमें तो पूरा गोप्रो जैसा फील आता है अपन को। घर में बैठ लिया ना, तो गाइस चलो इसका मतलब छोटा वाला पायलट लैम्प जो इसको ऑन कर दिया, तो अपन अभी इसको देखते हैं कि इसमें कितना ज़्यादा नॉइज़ आती है। एक्चुअल में मैं इतना मेहनत करके, इतना वेट करके, इतना शौक से ये वाला हेलमेट लिया, ठीक है, सब कुछ अच्छा लगा हेलमेट का, बट अगर इसमें कोई काम नहीं होएगा तो मेरा दिल पर कितना दुख होएगा, समझ सकते हो ना। इतना ज़्यादा मतलब क्या बोलूँ, शौक से ये ख़रीदा इसको, मतलब शुरू में ही मैं डिसैटिस्फाइड हो गया इससे। एक्चुअल में मेरा जो पुराना वाला हेलमेट था, हालांकि उसका क्वालिटी ख़राब था, लेकिन इतना ज़्यादा कभी नहीं भुगाया अपन को। उसमें अंदर में एंटर भी नहीं होता था हवा, हालांकि उसमें कोई चिन गार्ड भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, ठीक है। उसके बावजूद भी वो मुझे अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिया करता था, लेकिन ये तो मुझे पूरा धोखा दे दिया पहला दिन। धोखा नहीं, कुछ प्रॉब्लम तो हर चीज़ में होता है, थोड़ा बहुत जुगाड़ बड़ा। एक्चुअली मेरा तो चिन माउंट मतलब कि लगाया था इसके लिए, जो इसका जो छोटा वाला जो हिस्सा था, मतलब कि छोटा वाला जो चिन गार्ड है इसका, एक्चुअल में जो डिफ़ॉल्ट चिन गार्ड है, तो वो एक्चुअली इसके साथ टाइट हो गया, जिसके लिए चिन गार्ड अच्छे से ठीक ठाक काम नहीं कर रहा। तो अपन क्या करेगा, अभी दूसरा एक मार्क्स लेके इसका जुगाड़ वाला काम करेंगे, और थोड़ा बहुत और भी बहुत कुछ जुगाड़ वाला काम करेंगे अपन। तो चलिए अभी देखते हैं, वास्तरा मार्केट में अभी एंटर कर रहे हैं, तो कैसा रिएक्शन मिलता है अभी हम देखेंगे। इसके बाद सीधा जाएंगे बोलूदा के पास, क्योंकि बोलूदा के पास हम लोगों का जो मार्क्स है वो शायद मिल जाए उनके पास। एक बार चलिए विज़िट करके देखते हैं बोलूदा के पास मास्क है या नहीं। तो अभी वास्तरा मार्केट में एंटर हो गए हैं हम, तो ये जो है ये अच्छा खासा रिस्पांस मिल रहा है इधर, सारे लोग घूम घूम कर देख रहे हैं, यही तो चाहिए अब उनको। नहीं गाइस, ऐसा में मतलब सच में मैं, ये क्या होगा, ये क्या हुआ, क्या कर रहा था बनता, ये कालूदा है क्या? कालूदा के भी एक ऐसा ही बीट है। যা তো বলু দাকে জিজ্ঞাসা কথা, তার কাছে জাল জাল মাস্কগুলো আছে কি, चल देखिए। तो गाइस इधर तो नहीं मिला, बहुत मतलब कि बहुत हाई प्राइस वाला था, हम वो वाला नहीं मांग रहे हैं। अपन को थोड़ा चीप क्वालिटी का माल चाहिए, क्योंकि अपन तो नहीं पहनेंगे ना इसको, हेलमेट को पहनाएंगा इसको, ओके। तो अपन देखते हैं एक बार, चलो রাইট মে उसके एक बार। ওরা মাস্ক প্রথমে ধনী জেঠুর কাছে দেখেছিলাম, বুঝলি তো, ওই তুই যে মাস্কগুলো খুঁজছিস, हाँ ধনী জেঠুর কাছে পাওয়া যেতে পারে। तो चलो एक बार धोनी जेठू के पास ही चलते हैं। वैसे जाल जाल मास्कগুলো আছে? हाँ না এটা বলা যাবে না, নেই, খুবই ভালো কোম্পানি। আমি তো এবার দেখাও না, দেখি না, আরে মাসের জায়গাটা দেখি। ধনী জেঠুর কাছেই প্রথম নিয়ে এসেছিল এখানে। হ্যাঁ মানে মাস খুবই রেট শেষ হয়ে গেছে, সব পড়েছিল একদিন ধরে, এইবার আবার বুধবার ছাড়া আনতে পারবো না, আর নেই আমাদের। না এগুলো না, জাল জালগুলো চাইছিল। এগুলো নয়। अच्छा ठीक है। फिर भी नहीं मिला, चलो दूसरे जगह में घूम के देखते हैं मिलता है या नहीं मिलता। खींच अपन को, खींच पे। हो जा আর কার কাছে পাওয়া যেতে পারে বলতো? মাস্ক ধনী জেঠুর কাছেই দেখেছিল, এবার এইখানটা একটা লোক বসে প্রত্যেকদিন, বসেনি। आज नहीं बैठा है बंदा। मास्क तो हर किसी के पास ही मिलता है, लेकिन आज ইয়ের কাছে চল, আমরা যার কাছে সব কিছু কিনি রে, খেলার দোকানটা। हाँ
तो अपन इधर एंटर करेगा अपन, ठीक है। যা দেখা দেখা আছে কি, চ আমিও যাই। উফ, সেটা পুরো দেখাও যায় না রে, সাইলেন্সারটা লাগলো ফাটা। এই সেই মাস্কগুলো নেই জাল জাল টাইপের রে, মানে একটু সে প্লাস্টিকের ইয়েগুলো থাকে, মানে প্লাস্টিকের নয়, নাইলন টাইপ। হ্যাঁ নাইলন টাইপের। ফুল নেট যেটা। হুম হুম হুম। কোনটা ভেঙে যেত রে? আমি যদি ঢুকতে গেছি আর এইটা লাগানো থাকলে না কিছু দেখা যায় না সামনেটা, বুঝতে পারছি, পাটা দেখতে পাওয়া যায় না। তো এরম করে একবার আমি ইয়েটা, পার্ট হয়ে গেছে। হ্যাঁ এরম করে সেদিনটা কি মারালাম একটা। কত দাম এটা? কি অবস্থা, কবে থেকে পড়েছিল? কত দাম এটা? হ্যাঁ, কত দাম? দামটা 80 টাকা আছে, তুই হাফ দামই দিবি, তুই ধুয়ে নিবি। মালগুলো এখন আর আসে না তো, এখন সব ফেন্সি হয়ে গেছে না। হাফ দাম না আরো কমা? হ্যাঁ, ঠকির মাল আছে রে, है? আমি লস করে দিয়ে দিচ্ছি তোকে। देखते हैं। हर जगह पे जुगाड़ हो रहा है। हाँ पूरा जुगाड़ वाला सेटअप होगा अपन का। तो ये वाला तो मिल गया, अभी चलते हैं दूसरा जो काम है मेरा। इसको पकड़ भाई, डबल वॉल टिप चाहिए अपन को, 3M का। एक्चुअल में इसका प्राइस और भी ज़्यादा लो होगा, शायद नहीं होगा ही होगा, ठीक है। उसको जुगाड़ वाला काम करके इन लोग बेचते हैं 90-80 रुपये में, ठीक। ऑब्वियसली बिजनेस है भाई, तो ये सब तो जायज़ है, बट अपन को सस्ते में मिल गया, अपन को तो नहीं पहनना है भाई। अपन को तो अपन हेलमेट को पहनाएंगा, और हेलमेट का थोड़ी कोरोना होता है। तो चलिए अभी चलते हैं तपन दत्तो। इधर हम लोगों का एक स्टेशनरी शॉप है जिधर मिलता है हर किसी, मतलब हर चीज़ उन लोगों के, मतलब उनके पास मिल जाता है। तो चलिए एक बार ट्राई करते हैं उधर मिलेगा या नहीं, देखते हैं, ठीक है। डबल वॉल टेप, 3M का डबल वॉल टेप। बाप का रास्ता समझ कर रखा है क्या बे, बीच में खड़ा कर दिया स्कूटर को। तो चलो एक बार देखते हैं इधर मिलता है या नहीं मिलता। 3M এর ডবল ওয়াল টেপগুলো আছে? ডবল ওয়াল টেপ 3M এর? ডবল ওয়াল? হ্যাঁ ডবল টেপ যেগুলো? হ্যাঁ হ্যাঁ। কত দাম আছে এগুলো? छोटा GoPro नहीं लग रहा है बड़ा GoPro यही तो। लेके बैठा है तू। 25 টাকা পিস। 25 টাকা পিস? दो একটা দাম। ये भी मिल गया। একবার কেলিয়ে পড়বো, একবার যেদিন মোটর ব্লগিং বেরিয়ে যাবে গাড়ি থেকে, নয় হুচুটকেই পড়বো আমি। হ্যাঁ, যেদিন আমি হুচুটকে কেলিয়ে পড়বো মোটর ব্লগিং বেরিয়ে যাবে, নিজেরা কিচ্ছু পুরো একদম ব্লাইন্ড হয়ে গেছে আমার, পুরো ব্লাইন্ড স্পট বলে না, चाबी किधर गया? बाइक में चढ़ जा रे बाबा। तो अपन जाएगा अभी मेडिसिन शॉप पे। एक्चुअली मेरा एक दोस्त है, दवाई लेना उन्होंने मुझे दवाई लाने के लिए दिया है, तो दवाई लेंगे, दवाई लेके सीधा एकदम घर चलेंगे, और कोई काम नहीं है इधर। एक्चुअली मेरा जितना भी काम था पूरा निपटा दिया काम। ओके, तो अभी पैसा है ना इसमें, देख तो खुल के। हाँ वही वाला है। अरे पैसा डाचे की देख, साले इधर पैसा रख के गए। अपन को जैसा दिया वैसा ही लेके आया ना अपन। रैबैक्स DSR देवे तो 10টা। रैबैक्स DSR 10টা।
हाँ अच्छा खासा रिएक्शन मिल रहा है तेरे को। प्रैक्टिस करना पड़ेगा और हाँ आज से तो जिधर भी जाएगा ये ब्लॉग फोन को अटका के सब जगह लेके जाने का पड़ेगा। একদম তোর ফোনটা আমাকে দিয়ে দে তাহলে আমার ফোনটা তো ভালো ইয়ে পাওয়া যাবে না এটা ধরে নে রমিকে ফোন করে দে पैसा तो उसके लिए ही दिया है ना। हाँ चैनल का अगर जब बैनर मेरा सर पे होगा तो ऑलवेज लोग पूछेगा अरे क्या भाई यूट्यूब करते हो अरे यार अरे घर घर में यूट्यूबर अपन उन लोगों का सब्सक्राइबर कुछ ऐसा सीन होएगा। तो अभी देखो पूरा चारों तरफ पूरा अंधेरा छा गया है क्योंकि अभी हो चुका है ऑलमोस्ट 6 बज चुका है। ओके 6 अभी तक नहीं बजा है 5:45 शायद बज रहा है अभी। तो अपन जिन काम के लिए आए थे तो उन काम वगैरह सब कुछ पूरा लिपटा लिया। अभी चलते सीधा घर के और जो मेरा हेलमेट है उसमें मिरर वाइजर है या मतलब कि मरकरी वाइजर है। एक्चुअली मरकरी वाइजर दिन के लिए बहुत ही बेस्ट होता है बट नाइट में बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है यार। पूरा एकदम जितना अंधेरा है उससे 4 गुना ज़्यादा अंधेरा मेरा हेलमेट के अंदर है। अगर स्ट्रीट लाइट नहीं होगा तो बाइक चलाना रियली मुश्किल हो जाएगा। तो अभी स्ट्रीट लाइट है तो थोड़ा बहुत तो मज़ा आ रहा है। ठीक है ये देखो भाई हाथ छोड़ के चलाएंगे अपन ये इसको फिक्स करके ऐसे बैठ जाएगा ये फिर ऐसे ही जाएगा पूरा एकदम जितना दूर जाना है ऐसे ही अपन जाएगा। क्या बोलते तुम ऐसा एक दिन किया जाए क्या? अगर आप लोगों का कमेंट रहेगा आप लोगों का मतलब डिमांड रहेगा वो ब्लॉग देखना है हाथ छोड़ के अपन कितना दूर चला सकता है। नहीं तो नहीं करेंगे। हाँ अगर आप लोग रिक्स लेंगे तो अपन रिक्स लेगा। ठीक है आप लोगों का रिक्स लेना होगा। ओके आप लोगों का रिस्क सिर्फ यही है कि आप लोग जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लो वीडियो को लाइक कर दो इतना ज़्यादा कमेंट करो कि अपन आज ही वो वाला वीडियो बना डाले। ठीक है क्या बोलते पब्लिक? कोई बैठा है क्या? रॉकी शायद इधर बैठा है। चलो रॉकी के पास चलते हैं एक बार। रॉकी के पास चल के थोड़ा दूर थोड़ा बहुत अड्डा मार के अपन घर के ओर जाएंगे। तो ये देखो भाई ठीक है गाइज तो क्या बोलूँ देख के रोड क्रॉस करना पड़ेगा अपन को। ये क्या आ रहा है मुझे नहीं पता ट्रेकर गाड़ी आ रहा है या मतलब कोई साइकिल आ रहा है क्या पता। अबे क्यों आसছে না তো আমি দেখতে পাচ্ছি না ভালো। तो तुम एक काम करो भाई इसको बंद कर दो हेलमेट ब्लॉग को इधर ही एंड करते हैं।